8 जिला को प्रबल वर्षा एने पाणीपाग विभाग देला भयंकर सूचना। नमस्कार दर्शक बंधु, एबे आसला पाणीपाग केन्द्र पक्षर बहुत बड़ अपडेट जहाँ विषय जानिले आपण मैंने होश उड़ी ताहले कौन रही से होश उड़ाइबा खबर आसतु जानिबा। उत्तर बंगोपसागर में आज एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि। प्रभाव में आसंता 48 घंटा पर्यंत राज्यर अधिकांश जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। से सब जिला गुड़िक मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगुल, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा। उत्तर बंगोपसागर में आज एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि। प्रभाव में आसंता 48 घंटा पर्यंत राज्यर सर्वाधिक जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। यही समय मध्य संबलपुर, देवगढ़, मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगुल, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा जिले में केतेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना रही। ताहाकु दृष्टि रखी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान उत्तर और अभ्यंतरीण ओडिशार समस्त जिला समेत मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, बलांगीर, नुआपड़ा, सुवर्णपुर, बौद्ध, बरगढ़ जिलार केतेक स्थान में प्रबल वर्षा हेबा नै पूर्वानुमान करा जायछि। परिस्थिति को दृष्टि रखी एसआरसी पक्षर सतर्क सूचना जिलापाल को जारी करा जायछि। प्रबल वर्षा एवं प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा जिला प्रशासन जेकोसी विपर्य मुकाबला पई प्रस्तुत रहिबाकु परामर्श दिया जायछि। सहरांचल, तलिया अंचल और जलबंची समस्या सृष्टि हेबा आशंका रही। तेणु मुकाबला लगी प्रस्तुति रहिबाकु कुहा जायछि। समुद्र अशांत रहिबाकु थिबाकु 25 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी को ओडिशा उपकूल बारण करा जायछि। प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं एवं क्षयक्षतिर तथ्य तुरंत एसआरसी कार्यालय को प्रदान करने को जिलापाल को निर्देश दिया जायछि।